मोमो, एक प्यारा पांडा, हर दिन अकेले बांस खाता था। जंगल में बहुत जानवर थे, लेकिन मोमो थोड़ा शर्मीला था। वह बोलता नहीं, बस पेड़ के नीचे बैठकर बांस खाता और बादलों को देखता। एक दिन तेज आंधी आई, पेड़ हिलने लगे, पत्ते उड़ने लगे। उसी वक्त एक छोटी सी चिड़िया बारिश में भीगती हुई मोमो के पास आकर गिर गई। मोमो घबरा गया, लेकिन उसने चिड़िया को अपने पत्तों से ढका, गर्म पानी लाया और चुपचाप उसकी देखभाल करने लगा। कुछ दिन में चिड़िया ठीक हो गई। वह चहकने लगी और मोमो के आसपास खेलने लगी। अब मोमो अकेले बांस नहीं खाता था, वह मुस्कुराता था और हर दिन एक नया पत्ता अपने दोस्त के लिए बचाकर रखता। एक दिन चिड़िया बोली, मुझे अब उड़ना होगा, मेरा घर दूर है। मोमो कुछ नहीं बोला, बस उसे अलविदा कहा। और जब चिड़िया उड़ गई तो वह चुपचाप रोने लगा। चिड़िया के जाने के बाद मोमो फिर से अकेला हो गया।